भैया, बड़े भैया, बड़े भैया, बड़े भैया जिंदाबाद। यहाँ से भाग मत कायर, भाग मत। हम तुमसे अंधेरे में लड़ते हैं, जिसका फायदा तुम उठाते हो और कायरों की तरह हमला करके भाग जाते हो। गोकू मुझसे नहीं आ रहे, वो तुमसे कहीं ज्यादा बेहतर है। ये रोना चिल्लाना बंद कर दो। मैंने जो किया ठीक किया। तुमने मेरा सर ऊंचा कर दिया।